रुको, मौसम बदल रहा है और खांसी जुकाम ने परेशान कर रखा है। बार बार दवाई खा रहे हो। दवाई से पहले ये नेचुरल काढ़ा आज से शुरू करो। मैं हूँ तुलसी, 5-6 पत्ते डालो, गले को आराम मिलेगा। मैं हूँ अदरक, 1 इंच कूच कर डालो, खांसी और बलगम ढीला करूँगा। मैं हूँ अजवाइन, आधा चम्मच डालो, नाक की जाम खुल जाएगी। मैं हूँ मुलेठी, छोटा टुकड़ा काफी है, गले की जलन शांत करूँगा। मैं हूँ काली मिर्च, 3-4 दाने कूट कर डालो, छाती खोल दूंगा। मैं हूँ दालचीनी, छोटा टुकड़ा काफी है, शरीर को अंदर से गर्म करूंगा। मैं हूँ शहद, काढ़ा थोड़ा ठंडा होने पर 1 चम्मच मुझे मिलाओ। मैं स्वाद भी बढ़ाऊंगा और राहत भी दिलाऊंगा। दिन में 1 बार गरम गरम पियो, खांसी जुकाम से राहत पाओ।